मेरा नाम प्रिंस सिद्धार्थ है। मैं मध्य प्रदेश से हूँ और यहाँ भी गाज़ियाबाद में रह रहा हूँ। तो मैं अपने एक वक्त के ऊपर लेकर आया हूँ। मैं एक अपना नगमा कह लो आप, या ख्याल कह लो, या शायरी, कुछ भी कह लो आप, मुझे भी नहीं पता, अभी मैंने लिख दिया खाली। तो मैं अपने वक्त के ऊपर लेकर आया, लेकिन उसके पहले मैं एक शायरी बोलना चाहता हूँ कि मेरा घर तो लुट गया, कि मेरा घर तो लुट गया पर फिर भी मकान अभी बाकी है। अरे मेरा घर तो लुट गया फिर भी मकान अभी बाकी है। मैं देखता रहा आईने में कि कितना सम्मान अभी बाकी है? मैं देखता रहा आईने में कि कितना सम्मान अभी बाकी है। मैंने चाहा किस्मत से अपनी कि मैं लड़ लूं एक तरफा, अब हो जाए जंग का ऐलान क्योंकि मुझ में जान अभी बाकी है। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। अब मैं अपना जो मेन वक्त के ऊपर लेके आया हूँ, मैं आपको वो सुनाता हूँ कि एक बड़े सैलाब से गुजरा हूं जिंदगी में, है ना। सुनना, आप गौर करिएगा कि एक बड़े सैलाब से गुजरा हूं जिंदगी में, वक्त ने मुझे हर बार आजमाया है ना। कि एक बड़े सैलाब से गुजरा हूं जिंदगी में, वक्त ने मुझे हर बार आजमाया है। मैंने उम्मीद छोड़ दी थी जीने की, पर वक्त से कौन जीत पाया है ना। मैंने उम्मीद छोड़ दी थी जीने की, पर वक्त से कौन जीत पाया है। मैं हर बार भागता वक्त से बचने की कोशिश में, अरे मैं हर बार भागता वक्त से बचने की कोशिश में, पर कम वक्त वक्त भी ना मुझे खींच कर वापस फिर वहीं ले आया है ना। दूसरा शेर है कि ये उसकी मोहब्बत कहूं, ये उसकी मोहब्बत कहूं या मैं समझूं कोई इशारा, ये मैं उसकी मोहब्बत कहूं या मैं समझूं कोई इशारा। मैं जिस चीज से डरता था उसने फिर खड़ा कर दिया दोबारा, उसने वहीं फिर खड़ा कर दिया दोबारा। अब बचूं भी कैसे क्योंकि उसकी नजर हर वक्त मुझ पर है, अब बचूं भी कैसे क्योंकि उसकी नजर हर वक्त मुझ पर है। अब तो बस लड़ना एक आखिरी दाव है, अब तो लड़ना बस एक आखिरी दाव है, अब खेल कर ही करूंगा गुजारा। थैंक यू सो मच। और फिर मैं जब पहली बार स्टेज चढ़ा था तो मैं अपनी हालत बयान नहीं कर पा रहा था। पहली बार जब मैं एक स्टेज परफॉर्म कर रहा था ओपन माइक पे ही, तो मैंने लिखा कि सांसें तेज चल रही हैं, है ना, सांसें तेज चल रही हैं, धड़कनों का भी रुख बदल गया है। कि सांसें तेज चल रही हैं, धड़कनों का भी रुख बदल गया है, पैरों के नीचे से जमीन खिसक रही है, अंदर युद्ध मच गया है ना। कि पैरों के नीचे से जमीन खिसक रही है और अंदर युद्ध मच गया है। अब ऐसी हालत में लड़ने का हौसला कहां से लाऊं? गौर करिएगा कि अब ऐसी हालत में मैं लड़ने का हौसला कहां से लाऊं? बिना हथियार के तो मेरा दम भी निकल गया है। थैंक यू। अब वक्त से मैं पूछ रहा हूं कि तूने निहत्था करके मेरे हाथ में कलम थमा दी, तूने निहत्था करके मेरे हाथ में कलम थमा दी, बिना महफिल के तूने सारी महफिल सजा दी। अरे बिना महफिल के तूने सारी महफिल सजा दी। अब तू मजबूर कर रहा है मुझे लड़ने पर, अब तू मजबूर कर रहा है मुझे लड़ने पर, लेकिन शुक्रगुजार हूं तेरा कि तूने मेरी जिंदगी लिखना बना दी। थैंक यू सो मच। अब मैं ख्याल लिखता हूं और लिखता हूं मैं मन की बात। गौर करिएगा कि अब मैं ख्याल लिखता हूं और लिखता हूं मैं अपने मन की बात, जो कभी जिक्र भी नहीं हुआ, जिसका कभी जिक्र भी नहीं हुआ, उसको उतारता हूं पन्नों पर सारी रात। जिसका कभी जिक्र नहीं हुआ उसको उतारता हूं पन्नों पर सारी रात। अपने उबलते जज्बातों को लिखकर, अपने उबलते जज्बातों को लिखकर समेट देता हूं पन्नों पर, अपने उबलते जज्बातों को लेकर समेट देता हूं पन्नों पर, ताकि कभी मौका लगे तो मैं भी आपके सामने रखूं अपनी बात। थैंक यू सो मच। और अब मैं आशिकी के बारे में बोलूंगा। और एक तरफा प्यार, भाई जो हमारे किस्मत में होता नहीं है पर होता जरूर है, एक तरफा ही होता है ज्यादातर। तो उस पर थोड़ा सा मैं लेके आया हूं कुछ अपने ख्याल कि आशिक पर आशिकी का भूत सवार हो गया। गौर करिएगा कि आशिक पर आशिकी का भूत सवार हो गया, बेबुनियाद, बेमिसाल और बेइंतहा प्यार हो गया। अब तो जैसे आशिक की बैंड ही बजी हुई है, क्योंकि उसको कोई मतलब नहीं जिससे उसको प्यार हो गया। अब वो खाना भी खाए तो बाबू की याद बड़ी आती है। अरे वो सोना चाहता है पर साली नींद भी नहीं आती है। ये क्या हुआ उसके साथ ये उसको खुद नहीं पता। वो हंसना चाहता है पर उसकी हंसी उसके रोने की वजह बन जाती है। अरे उसको नहीं पता कि उसके दर्द की सीमा क्या है, उसको नहीं पता कि उसके दर्द की सीमा क्या है। वो कहे तो सब ठीक, पर साला ऐसा भी जीना क्या है? प्यार की आग में तो जलने को भी तैयार हो गया गालिब, प्यार की आग में तो जलने को भी तैयार हो गया गालिब। पर जलने के बाद ये बताए ना कि उसकी राख का बीमा क्या है? बेचारे को सोचते सोचते सुबह से शाम हो गई।
बेचारे को सोचते सोचते सुबह से शाम हो गई, उसकी मोहब्बत भी मिलने के बाद बदनाम हो गई। अब तो बस एक चुल्लू पानी बचा है डूब मरने को। उसने कहीं का ना छोड़ा, जो इज्जत बची थी वो भी गुमनाम हो गई। थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू।